सो गाइस, ये बात आप सबको पता ही होगी कि कोई भी नारुल वीडियो को अच्छा बनाने के लिए आप सबको चाहिए होते हैं बहुत सारे रिसोर्सेज, जिसके लिए आप सबको हजारों वेबसाइट पर भटकना पड़ता है। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपको कहीं और भटकने की जरूरत नहीं, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ वो सभी चीजें जो आपको नेक्स्ट लेवल पर ले जाएंगी। इन सभी चीजों को आपने डाउनलोड कैसे करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन इसे हम ये जान लेते हैं कि इस पैक में क्या क्या है। सबसे पहले तो आपको मिलेंगी 50 से ज्यादा मोशन बैकग्राउंड लाइक अलग्रो, डिकोडिंग वाइटी, स्कैप करो, जिसमें ग्रेट बैकग्राउंड भी मौजूद है जो कि अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है। के अलावा इस पैक में आपको मिल जाएंगे 25 से ज्यादा आइकन, ओवरली म्यूजिक बैकग्राउंड, 80 से ज्यादा एनिमेशन गिफ्ट, ग्रीन स्क्रीन वीडियोस एंड सो मोर ऑन। अब बात की जाए इन सभी रिसोर्सेज को डाउनलोड कैसे करना है, तो इसके लिए आपको आना होगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहां पर मैंने गूगल ड्राइव का लिंक दिया है जिसका पासवर्ड है PAC01, और उस लिंक को ओपन करने के बाद आप सभी रिसोर्सेज को डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप सब्सक्राइब कर दें।